कदम बढ़ा ले, हदों को मिटा ले, आजा खाली पन में पिघल घर तेरा, तेरे बिन खाली आजा खाली पन में, तेरे बिन खाली आजा खाली पन तो गाइज अभी हम लोग पूरा की पूरा रेडी हो चुके हैं। फिलहाल नीचे बाइक का लूप कर गया चला है, ब्रेकफास्ट हो गया और सब कुछ हो गया, चाय भाई पीना हो गया। तो अभी हम निकल रहे, पूरा की पूरा सब कुछ पहन लिया है। और अपन भाई को भी देख लो, बहुत ठंडे यार। जब हो रहा था तो 2 डिग्री टेम्परेचर था, अभी आज धीरे धीरे से टेम्परेचर बढ़ रहा है इधर का। तो अभी चलो गुरुद्वारा जाएंगे, लेकिन कैमरा कुछ कुछ जगह पे अलाउ नहीं है, तो कैमरा में नहीं निकालूंगा। लास्ट चेक पोस्ट क्रॉस करने के बाद वहाँ पर मैं कैमरा निकालूंगा, और कैमरा निकालने के बाद आप लोगों को पूरा की पूरा व्यू दिखा दूंगा दोस्तों। तो अभी चलो नीचे आते हैं, आप लोगों से तो एक्शन कैमरा पे गुरुद्वारा के लास्ट चेक पोस्ट पे मिलते हैं दोस्तों, क्योंकि नीचे से वार्न कर दिया था। तो इसीलिए चलो जाते हैं अभी, और क्या करें। तो गाइस कैसा व्यू आ रहा है मुझे मालूम नहीं, क्योंकि मेरा जो एमसील का माउंट था वो तो टूट गया है फिलहाल। तो अभी मैं इससे वीडियो बना रहा हूँ, और ये पूरा की पूरा व्यू है, पूरा की पूरा। और ऑडियो आ रहा है या नहीं वो भी मुझे मालूम नहीं। तो अभी 63 से 28 अगर माइनस करें तो 41 समथिंग पे शायद से वो चेकिंग होता है, और वो चेकिंग शायद से सामने ही होगा। यहाँ पर अभी काम चल रहा है। रंगरेज़ा, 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 ओ रेज़ा। भाई साहब क्या जबरदस्त रोड है यार। और हम अभी जा रहे हैं माइटी गुरुद्वारा पे। तो अभी चलो फिलहाल ऑफ करते इसको। तो गाइस फिलहाल भाई साहब 15 किलोमीटर ऐसा रास्ता मिलने के बाद हम लोग जा रहे हैं माइटी गुरुद्वारा यार। मतलब इतना वक्त मैं बता नहीं सकता आप लोगों को, मैं कितना मिस कर रहा था आप लोगों को, कि मैं कैमरा ऑन नहीं कर सकता आप लोगों के लिए। क्योंकि लास्ट जब तक ना मैं लास्ट वो जो चेक पोस्ट वो क्रॉस करता तब तक ये प्रॉब्लम रहता कि कई बार भी देख लेगा तो हो जाएगा मेरा खेल ख़त्म, काम दाम। तो इसीलिए मैं ऑन कर नहीं सका, लेकिन अभी मैं ऑन कर रहा हूँ। और ये रहा पूरा की पूरा व्यू यार। और ये मिला हम लोगों को बहुत ज़्यादा अच्छा रोड। अभी ज़्यादा बकेंगे तो सांस फूल जाएगा। बोलो सोना, बोलो सोना। ওইটা ওইটা এইটা यो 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 हम लोग जा रहे हैं एट लास्ट गुरुद्वारा, हम लोग जा रहे हैं एट लास्ट गुरुद्वारा। बहुत मज़ा आ रहा है मुझे भाई साहब, क्या मज़ा आ रहा है बे। इतना मज़ा तो कभी भी नहीं आया बे। ये पूरा स्टीप रोड है, और रहा काला काला बादल, और काला काला पत्थर, और काला काला पहाड़, और काला काला याक।
भाई साहब क्या व्यू है यार, एक लेवल मस्त ओपी व्यू है भाई। इतना सारा मतलब अच्छा व्यू मुझे देखने को मिलेगा ये मैं सोचा भी नहीं था, लेकिन जो देखने को मिला बहुत ही अच्छा। ये रहा मेरा जैज, पूरा की पूरा आपके सामने देख ही सकते हैं आप लोग। क्या लग रहा है भाई जैज, यार खुद ही एक आतंक है। भाई लोग भी फोटो खिंचवा रहा था उधर खड़े खड़े होकर। अभी मैं चेक कर रहा हूँ कि मेरा रिम तो बेंड नहीं हो गया ना। और ये रहा अर्पण भाई का बाइक वगैरह वगैरह। यार मस्त व्यू छे मस्त। ओ ओ ओ ओ ओ भाई साहब ग्लेशियर पिघल रहा है यार। गुरुदोंगमर लेक आ गए। अभी राइट से जाना है गुरुदोंगमर, तो सीधा कहाँ जाता है मालूम नहीं, लेकिन राइट पे जाना है। अभी राइट पे उठना तो है अपन भाई 84। तो अभी हम लोग जा रहे हैं गुरुदोंगमर की ओर। ये रहा लास्ट 1 किलोमीटर का स्टीप रोड। हो भगवान बचा लेना यार। इस तरफ से जाऊंगा मैं। वो जो मुझ में समाया, वो जो तुझ में समाया, वही वही माया। वो जो मुझ में समाया, वो जो तुझ में समाया, वही वही माया। क्या माइंड ब्लोइंग नज़ारा है। अभी ज़्यादा बात करने का नहीं तो सांस फूल जाएगा मेरा। इस तरफ से जाएंगे, उस तरफ से पत्थर है थोड़ा सा। तो भाई साहब अगर ऑडियो आ रहा है तो भाई आप लोग सुनो भाई। बहुत ज़्यादा ठंड भी है, ऑक्सीजन भी कम है। भाई गिर गया। दौड़ गए इधर। इंडिकेटर होगा वो देखिए।
लाइट भी है। ठेला तो गाइड है, ठेलेदार भी ना। तो गाइस अभी हम फिर 17,500 फीट ऊपर तो आ चुके हैं और हालात बहुत ही टाइट है हम लोगों का। मतलब ऑक्सीजन का कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ठंड बहुत ज़्यादा ही है। पूरा की पूरा व्यू तो आप लोग देख ही सकते हैं। मैं गोल गोल घूम रहा हूँ अभी। तो अभी तो आप लोगों को सिनेमेटिक्स दे ही देंगे और आप लोगों को कैसा लगा पूरा की पूरा व्यू ये तो ज़रूर बताना। तो अभी चलो आप लोगों को पूरा एक 360 व्यू देते हैं हम। तो ये रहा पूरा की पूरा 360 व्यू भाई। और नीचे हो रहा गुरुदुंगा लेक। अभी हम उस साइड पे जाएंगे, बर्फ़ के साइड पे, और फ़ोटो भी खिंचवाना है तो थोड़ा सा लेट हो जाएगा। और विंड बहुत ज़्यादा है तो इसीलिए मतलब बहुत ज़्यादा कुछ आप लोगों को ठीक से सुना ही नहीं देगा। तो चलो अभी नीचे जाते हैं। अभी हवा शुरू हो गया इधर। 30 मिनट से ज़्यादा रहेंगे नहीं हम, तो निकल जाएंगे। चलो अभी नीचे जाते, ज़्यादा बकेंगे नहीं, बकेंगे तो सब ज़्यादा तबीयत ख़राब हो जाएगा। तो भाई अभी हम लोग नीचे जा रहे हैं। ये रहे हम और ये रहा पूरा लेक। तो थोड़ा सा नीचे जाके घूम के आते हैं, क्योंकि घूमना भी ज़रूरी है ना हर एक जगह, और आप लोगों को दिखाना भी ज़रूरी है। ऊपर हवा था यार, यहाँ पर हवा नहीं है। और पर मैं नहीं आया क्योंकि उसको बहुत ज़्यादा ठंड लग रहा था। ठीक है, कोई बात नहीं, नो प्रॉब्लम। तो भाई साहब ये पूरा की पूरा पीछे का व्यू देखो यार, मस्त है मस्त। और बर्फ तो है इधर, तो बर्फ है, और इधर आए और बर्फ ऐसे करके हाथ में ना ले, ये हो नहीं सकता भाई। यही तो मज़ा है इस जगह का। तो अभी रिटर्न भी जाना है, 12 बज चुका है। तो ये रहा बर्फ और ये रहा मैं फेंका। और एक बार होगा, ये बर्फ़ खाओगे आप, नहीं खाओगे ना, तो ऐसे फेंक देने का, ऐसे लेना है, ऐसे फेंक देने का। तो चलो अभी जाते हैं ऊपर। अर्पण भाई ऊपर खड़ा हुआ है तो सांस फूल रहा है। कोई बात नहीं, अर्पण भाई के लिए एक टुकड़ा बर्फ़ लेके जा रहे थे। टाटा बाय बाय। ये बर्फ़ अर्पण भाई के लिए है, अभी उनके लिए लेके जा रहा हूँ मैं। सांस थोड़ा सा फूल रहा है, ठीक है कोई बात नहीं, धीरे धीरे से जाएंगे तो प्रॉब्लम नहीं होगा मेरे को। मेरे से होगा मेरे से होगा। पीछे का नज़ारा देखो यार।
ये तो गिर गया वे, गिर के भी नच रहा है। ঠিক আছে তোল